हेलो एवरीवन, मधुबनी पेंटिंग कोर्स फॉर बिगिनर्स में आपका स्वागत है। अभी हमारा 5th सेशन चल रहा है जिसमें हम मोटिव बनाना सीख रहे हैं। इससे पहले हमने फिश बनाना सीखा था। उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज हम बर्ड बनाना सीखेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर करिए ताकि मुझे भी आगे काम करने के लिए मोटिवेशन मिले। और अगर पेंटिंग के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं।